सबसे पहले हमने हार्वेस्टिंग टैंक की डेप्थ चेक करनी थी। हमको 11 फुट चाहिए था, तो ये था 9.5 फुट। उसके बाद हमने इसकी सरफेस की ड्रेसिंग की, ठीक है। तो हम एक लेवल सेट कर दिया था। अभी मिट्टी थोड़ी साइड साइड पे करनी है, तो जितना एरिया हमको चाहिए इतना मिल जाएगा। तो उसके बाद हमने विड्थ चेक करनी थी, तो विड्थ हमको मिल गई 15 फीट। तो इधर को विड्थ चेक करनी थी, इधर को मिल गया हमारे को 18 फीट के करीब मिल गया था। तो हमने फीते से भी एक बार चेक किया, एक्यूरेट है हमारा जो लेज़र मीटर है। तो उसके बाद चेक किया, एक्यूरेट आ रहा है जितना मेजरमेंट की थी। तो ये हमारा निशान आ गया। उसके बाद हम डेप्थ चेक कर रहे थे कि हमारे को डेप्थ चाहिए 10.5 फुट चाहिए, मतलब जो टैंक बना उसके अंदर से 10 फुट चाहिए पूरी ये टैंक।